الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد قرآنی عربی سیکھیے آسان اور تیز رفتار طریقے سے ہمارا ساتواں سبق جو عرف جر کے متعلق ہے یعنی پروپوزیشن جس میں ہم پڑھ رہے ہیں کچھ عرف جر ہم پڑھ چکے تھے یاد ابھی ہم کر چکے ہیں نیا سبق تھا الفاظ کی تین قسمیں اسم فعل عرف ناؤن ورب اینڈ پارٹیسپل عرف کی اقسام جو اس سبق میں پڑھ رہے ہیں وہ سات ہیں لیکن ٹوٹل جو قسمیں عرف جارہ کی وہ 17 ہیں 10 کو ہم نے چھوڑ دیا اس لیے کہ قرآن کریم اور حدیث مبارکہ میں ان کا استعمال کم یا نہ ہونے کے برابر ہے جو سب سے زیادہ موسٹ یوز ہونے والے ہیں وہ یہ 7 سب سے پہلے بالم یہ پہلا پیئر ہے جس میں دو عرف ہیں یعنی بابی اس کو یک عرفی کہا جاتا ہے عرف جارہ کی یہ پہلی قسم ہے یک عرفی یعنی سنگل ایک عرف ہے ایک ہے با یعنی بازر بی اور دوسرا ہے لام زب اللہ با کا معنی ساتھ لام کا معنی لیے یا کے لیے دوسرے دو عرفی ہیں دوسرا پیئر مین اور آئن دونوں کا معنی سے ہے اور تیسرا جو ہے وہ سے حرفی یعنی اس میں تین عرف ہیں الا اور اعلیٰ الا کا معنی تک طرف اور اعلیٰ کا معنی پر اوپر اور ان کے ساتھ آگے جو تعداد لکھی ہوئی ہے کہ قرآن کریم میں یہ لفظ کتنی مرتبہ استعمال ہوا ہے اور آخری حرف ہے فی اس کا معنی میں اندر اور 742 مرتبہ یہ قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے اب آتے ہیں عرف جارہ کے ساتھ ضمیر متصل ملا کر پڑھنے کا کیونکہ ان کا استعمال بھی بہت زیادہ ہے تو اسی اعتبار سے ان کو دیکھیں گے پہلے دو عرف تھے با اور لام با کے ساتھ جب ہم نے پڑھا تو بیہی بیہما بیہم بکا بکما بکم بی بنا بیہا بیہما بیہن بکی بکما بکن بی بنا تو پہلے دو حرف جار ہم پڑھ چکے تھے ایک با ہے ایک لام ہے با کا معنی ساتھ اور لام کا معنی لیے اس طرح لہو لہما لہم لکا لکما لکم لی لنا لہا لہما لہن لکی لکما لکن لی لنا با کا معنی تھا ساتھ تو اس ایک کے ساتھ ان دو کے ساتھ اس طرح لام کا معنی لیے تو اس ایک کے لیے ان دو کے لیے ان سب کے لیے آپ ایک کے لیے آپ دو کے لیے آپ سب کے لیے میرے لیے ہمارے لیے اب آتے ہیں آگے عرف جارہ من اور عین اس کے ساتھ گردان پڑھیں گے لیکن ایک مرتبہ عرف جارہ کا معنی دیکھ لیجئے گا با اور لام کا معنی ساتھ یا لیے من اور عین دونوں کا معنی ہے سے الا کا معنی تک طرف اور عین اعلیٰ کا معنی پر اوپر فی کا معنی من من کے ساتھ گردان پڑھیں گے اور آپ بھی آواز کے ساتھ اشارہ کرتے ہوئے پڑھیں گے سب مل کر جی منہو منہما منہما منہم منہم من کا منکما منکما منکم منکم منی منی منا منا جی مونس پڑھیں گے منہا منہا منہما منہما منہن منہن منکی منکی منکما منکما منکن منکن منی منی منا منا جی ترجمہ کریں گے اس ایک سے اس ایک سے ان دو سے ان دو سے ان سب سے ان سب سے آپ ایک سے آپ ایک سے آپ دو سے آپ دو سے آپ سب سے آپ سب سے مجھ سے مجھ سے ہم سے ہم سے اس ایک عورت سے اس ایک عورت سے ان دو عورتوں سے ان دو عورتوں سے ان سب عورتوں سے ان سب عورتوں سے آپ ایک عورت سے آپ ایک عورت سے آپ دو عورتوں سے آپ دو عورتوں سے آپ سب عورتوں سے آپ سب عورتوں سے مجھ سے مجھ سے ہم سے ہم سے تو یہ سب سے پہلا لفظ ہم نے جو یوز کیا وہ آج کے سبق میں من تھا من کو یہاں ہو کے ساتھ من ہو من ہوما اس طریقے سے من ہوم من کا من کوما من کم من نی من نا اور آگے اسی کو پھر من ہا من ہوما
इसी तरीके से ये जो जमायर मुत्तसिल थी वो मैं इनके साथ लगाई। अब मैं इशारा करूंगा, आप इशारा भी करेंगे और पढ़ेंगे लफ्ज आम के साथ। जी पहला लफ्ज मैं पढ़ूंगा, बाकी आप, मैं सिर्फ इशारा करूंगा, आप इशारा भी करेंगी, सब मिलकर पढ़ेंगी। जी अनहु अनहु अनहुमा अनहुम अनका अनकुमा अनकुम अन्नी अन्नना नहीं अन्ना सॉरी अन्ना अनहा अनहा अनहुमा अनहुन्ना अनकी अनकुमा अनकुन्ना अन्नी अन्ना। जी तर्जमा कीजिएगा। उस एक आदमी का, जी उस एक मर्द से, उस एक मर्द से, उन दो मर्दों से, उन सब मर्दों से, आप एक मर्द से, आप दो मर्दों से, आप सब मर्द से, मुझसे, हम सब से, उस एक औरत से, उन दो औरतों से, उन सब औरतों से, आप एक औरत से, आप दो औरतों से, आप सब औरतों से, मुझसे, हम सब से। बहुत अच्छा माशाल्लाह। ये दो लफ्ज हमारे मुकम्मल हो गए, एक मेन और एक आयन। जी तो पहले दो लफ्ज मेन और आयन, अब आते हैं इला और आला की तरफ। जी मेरे साथ इशारा करते हुए पढ़िएगा, इलैही इलैही इलैहिमा इलैहिमा इलैहिम इलैहिम इलैका इलैका इलैकुमा इलैकुमा इलैकुम इलैकुम इलैया इलैया इलैना इलैना इलैहा इलैहा इलैहिमा इलैहिमा इलैहिन्ना इलैहिन्ना इलैकी इलैकी इलैकुमा इलैकुमा इलैकुन्ना इलैकुन्ना इलैया इलैया इलैना इलैना। जी तर्जुमा करेंगे, इला का क्या माना है? पर ऊपर। इला का माना है तक या तरफ, तो इलै ही क्या माना होगा? उस एक की तरफ। बहुत अच्छा, जी कीजिएगा, उस एक की तरफ, उस एक की तरफ, उन दो की तरफ, उन सब मर्दों की तरफ, आप एक की तरफ, आप दो मर्दों की तरफ, आप सब की तरफ, मेरी तरफ, हमारी तरफ, उस एक औरत की तरफ, उन दो औरतों की तरफ, उन सब औरतों की तरफ, आप एक औरत की तरफ, आप दो औरतों की तरफ, आप सब औरतों की तरफ, मेरी तरफ, हमारी तरफ। जी बहुत अच्छा। अगला लफ्ज है आला। आला का माना है पर। जी आले ही किरदार पढ़ेंगे, आले ही जी आले ही आले हिमा आले हिमा आले हिम आले हिम आलेका आलेका आलेकुमा आलेकुमा आलेकुम आलेकुम आलेया आलेया आलेना आलेना आलेहा आलेहा आलेहुमा आलेहुमा। गलत तो नहीं पढ़ा? आलेहिमा जी आलेहिमा आलेहिमा आलेहिन्न आलेहिन्न आलेकी
अलैकी अलैकुमा अलैकुमा अलैकुन्न अलैकुन्न अलैया अलैया अलैना अलैना। जी अब यहाँ एक लफ्ज में गलती की थी, वो इसलिए था कि हम अपने कायदे की तरफ जा सकें। एक कायदा हमने पढ़ा था कि हु हुमा हुम और ये जो पांच जमीरें हैं रेड कलर में हु हुमा हुम और मोनस में दो हैं हुमा और हुन्ना, इनसे पहले जेर आ जाए तो ये हु ही में बदल जाएगा। इस तरह ये जितनी भी हा है हा के पेश कसर में बदल जाएगी। या दूसरी सूरत ये थी कि इनसे पहले या साकिन आ जाए, तो पहली की मिसाल हमने बा के साथ पढ़ी थी बिही बिहिमा बिहिम बिहिमा बिहिन्ना, और या की मिसाल अभी हमने पढ़नी इलैही इलैहिमा इलैहिम इलैहिमा इलैहिन्ना। तो कायदा ये था कि ये जमायर जो मुजक्कर या मोनस की थर्ड पर्सन के लिए हैं, इनसे पहले स्वाय वाहिद मोनस की जेर आ जाए, इनसे पहले या साकिन आ जाए, तो फिर हु हुमा हुम नहीं होगा बल्कि ही हिमा हिम बन जाएंगे। पहली जमीर हमने पढ़ी थी उसकी मिसाल कि बा का माना है साथ, लेकिन कभी कभी बाबा अवरा उसका माना से का दिया जाता है, जैसे यह दी हिदायत देते हैं बीही इसके साथ अल्लाहु अल्लाह, अल्लाह हिदायत देते हैं इसके साथ, ये लुगवी माना था, और बीही का यहाँ से माना कर दिया गया। ये बा मावरा जब करते हैं तो अल्लाह इससे हिदायत देते हैं, लेकिन क्योंकि हमने लुगवी माना करना है तो हम कहेंगे यह दी हिदायत देते हैं बीही इसके साथ अल्लाहु अल्लाह तबारक व तआला। गिरदान हमारे सामने है, इसमें आपने ये करना है कि यहीं बगैर देखे आप एक मरतबा इस गिरदान को पढ़ने की कोशिश कीजिएगा, और जहां गलती हो जाए तो आप सामने स्लाइड पर देख सकते हैं, और जो बाद में सबक रिकॉर्डिंग देख रहे हो वो भी यहाँ इसको रोक लें, रोकने के बाद बगैर देखे पढ़े इशारा करते हुए, और जहां गलती हो रही हो तो वहां देख लें और ये गौर करें कि कितनी गलतियां आपसे होगी। जी बिस्मिल्लाह शुरू कीजिएगा, बगैर देखे पढ़े और जहां गलती हो जाए तो वहां देखकर पढ़िए। जी एक मरतबा आप इसी तरीके से लहू लहुमा लहुम लख लकुमा लकुम ली लना लहा लहुमा लहुन्ना लकी लकुमा लकुन्ना ली लना, इसको भी बगैर देखे पढ़े, स्लाइड आपके सामने है, बगैर देखे पढ़े इशारा करते हुए, जहां गलती हो जाए वहां रुक कर देख लीजिएगा ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि कितना आपको याद हो चुका, कितना कहां गलती हो रही है, कहां आप भूल रहे हैं। तो बगैर देखे पढ़ना है, और जो रिकॉर्डिंग में सबक को देखेंगे वो भी इसी तरीके से आप रोक लें, और रोकने के बाद इस स्लाइड आपके सामने रहेगी और आप पढ़ेंगे इशारा करते हुए, जब गलती हो जाए तो देख लीजिएगा। जी बिस्मिल्लाह शुरू कीजिए। लाम का माना लिए या के लिए, मिसाल हमारे पास है लकुम तुम्हारे लिए, दीनों को तुम्हारा दीन है, वली और मेरे लिए दीन ही मेरा दीन। आसान है बिल्कुल, आऊद बिर रहमान मिन का, आऊद में पनाह में आता हूँ रहमान की, मिन का तुझसे, मिन का तो गिरदान पढ़ ली थी, स्लाइड आपके सामने है, ये एक मरतबा एक नजर इसको देख लें, मिनहु मिनहुमा मिनहु मिनका मिनकुमा मिनकुम मिन्नी मिन्ना, रिटर्न लिखा हुआ मोनस मिनहा मिनहुमा मिनहुन्ना मिनकी मिनकुमा मिनकुन्ना मिन्नी मिन्ना। तर्जुमा आसान है, सिर्फ आखिर में मर्द और औरत लगाना है, बाकी है कि उस एक से उन दो से उन सब से, आप एक से आप दो से आप सब से मुझसे हम सब से। अगला लफ्ज हमने पढ़ा था अन रज़ियल्लाहु अन्हुम, ये लफ्ज है जहां अक्सर गलती हो जाती है, अच्छे अच्छे स्टेज पर अच्छे अच्छे लोग ये गलती कर देते हैं हु और हा के अंदर, के सहाबी के लिए हु का लफ्ज आता है, सहाबिया के लिए हा का लफ्ज आता है, रज़ियल्लाहु अन्हुम अल्लाह राजी हो गए अन्हुम उन सब से, वह रजू और वो सब राजी हो गए अन्हु उससे, वो रब से राजी रब उनसे राजी। अब अगर क्यामत तक कोई लोग कहें कि नहीं रब सहाबा से और ऐसे, तो उनके बारे में कोई तनकीद करे तो अपने आप को ही खराब करेगा अपने ईमान को। सहाबा के बारे में बिल्कुल बेगुबार ईमान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उनको उदूल बनाया और उनकी गलतियों को माफ किया,
उनके लिए अपनी रजा का सर्टिफिकेट दिया। जी तो आसान किरदार भी आनु आनहुमा आनहुम आन का अनकुमा अनकुन्ना आननी आनना आनहा आनहुमा आनहुन्ना आन की अनकुमा अनकुन्ना आननी आनना। अगला लफ्ज हमने पढ़ा था जो अक्सर पढ़ते भी है इन्ना बेशक हम लिल्लाह लाम आ गया अल्लाह के लिए है लाम कमाना था लिए के लिए व इन और बेशक इलैही उसी की तरफ आज जो लफ्ज पढ़ा हमने इलैही उसी की तरफ राजिऊन लौट कर जाने वाले हैं इलैही इलैहिमा इलैहिम इलैका इलैकुमा इलैकुम इलैया इलैना किरदार हम पहले पढ़ चुके हैं इसकी इलैहा इलैहिमा इलैहिन्ना ही के नीचे जेरे हिमा और इलैहिन्ना इलैकी इलैकुमा इलैकुन्ना इलैया इलैना। इसको गौर कीजिएगा बार बार पढ़िएगा और बगैर अक्सर देखे पढ़े जहां भूल जाए तो फिर देखें ताकि गलती का एहसास हो जाए। अलैहि अस्सलामु अलैकुम कहते हैं अस्सलामु सलामती हो अलैकुम तुम्हारे ऊपर अस्सलामु अलैना सलामती हो हमारे ऊपर अलैहि अलैहिमा अलैहिम अलैका अलैकुमा अलैकुम अलैया अलैना अलैहा अलैहिमा अलैहिन्न अलैकी अलैकुमा अलैकुन्न अलैया अलैना। आखिरी लफ्ज है ला रैब फी कोई शक नहीं फी ही इसमें फी ही फी हिमा फी हिम फी का फी कुमा फी कुम फी या फी ना फी हा फी हिमा फी हिन्न फी की फी कुमा फी कुन्न फी या फी ना उस एक में उन दो में उन सब में आप एक में आप दो में आप सब में मुझ में हम सब में। ये पूरा का पूरा चार्ट आ गया जमायर का सात उर्फे जा रहे हैं बा लाम मिन आन इला आला फी मुजक्किर की जमायर सब इसके साथ आ गए और यहाँ इस चार्ट में सब मौनस की जमायर आ चुकी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सात नए अल्फाज हमने जमीरे यानी प्रोपोजिशन आज पढ़े और इन इस सबक को बार बार दोहराइएगा बार बार देखिएगा बार बार सुनिएगा क्योंकि सबसे अहम सबक है और सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली ये हरूफ है। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। आज का होमवर्क वो तीन हरूफ है जिनसे गिरदान आपने सुनानी है एक तो लाम के साथ मुजक्कर और मौनस दोनों की लघू के साथ दूसरी इलैही के साथ इलैही इलैहिमा मुजक्कर मौनस दोनों और तीसरा फी ही इसके साथ लिख के देना है लघू और अलैही के साथ सुनाना है। होमवर्क तकरीबन ये क्लियर हो गया।